हरे भरे गांव में एक मैन, चिड़िया और एक मुर्गी रहती थीं। मैन रोज आसमान में ऊंचा उड़कर खाना ढूंढती थी, जबकि मुर्गी जमीन पर दानों की तलाश करती रहती। एक दिन भारी बारिश आई और मुर्गी पानी में फंस गई। मैन ने यह देखा और तुरंत नीचे आकर अपनी चोंच से मुर्गी को खींचकर सुरक्षित जगह पर ले गई। मुर्गी बोली, तुम आसमान की रानी हो, पर दिल तुम्हारा और भी बड़ा है। दोनों हंसते हुए अच्छी दोस्त बन गईं।